Good evening, ladies and gentlemen, and my dear friends. Today, on Deep Talks, virtual reality on love life and experiences, we have a comeback after 2.5 months. This is going to be a special episode, 72nd episode, and I'm so very happy and glad that we have a person who's a humanitarian, who's doing good for the society with us, Jeevan Kumar Mittal. And along with him is my co-host, Srishti Sharma. Always shining bright with a smile, she's going to introduce our guest for tonight. And I would be privileged to hear your comments and likes. And also, when you will be sharing this video of ours and spreading more love and positivity. Being a mental health expert, I would love to mention that this show provides more positive energy and a progressive mindset with the thought to inculcate good habits in the behavior and implement them also. So educated people and the ones who are not that educated, they're almost always welcome to watch this show, because this show brings relevance to the facts that honesty does not go like this. It's not a waste. To be an honest person, it takes a lot of confidence, a lot of courage to face challenges and be on the love seat with me, your host, Lane Cooper. Today on Deep Talks, we are going to be hosting Jeevan Kumar Mittal. And this show is all about love, life, and experiences. What more can I say for this show? It is going to be a self-praise, but I am so glad that I received so many responses from people while I was on a break. And this is going to be a remarkable journey of an interview with Jeevan Kumar Mittal on board Deep Talks. And Srishti Sharma, airing his introduction, because this man needs a great applause. He has done so much good for society that my words actually fall short in introducing him, and Srishti is going to do the honors. Good evening, Srishti, and I would love you to take over and introduce Jeevan Kumar Mittal, a man who is to be honored by everybody, who is doing good for the nation, and is uplifting not one, but many souls across the globe as well. Thank you so much, Srishti, and a very good evening to Jeevan Kumar Mittal and to you as well. Thank you, ma'am. Good evening and welcome, everyone. It is my honor to introduce to you our guest for tonight, Mr. Jeevan Kumar Mittal. In today's world, where people are busy dealing with their own problems, Mr. Jeevan Kumar Mittal has been actively engaged in addressing many of the issues relating to the upliftment of the society and taking it through the proper channel to make tangible changes. There are numerous problems in the society that are unheard and need a voice to be heard, and he works relentlessly towards solving them with deliberate actions. And so Srishti, I would like to stop you here because there was an audio disconnect. So can you just check your phone for the same? Ma'am, is it better now? Yes, now it is audible. Yes. Okay. So you can restart the introduction, because our viewers would love to know the man, Jeevan Kumar Mittal. From the beginning, ma'am? Yes, sure. Okay. Good evening and welcome, everyone. It is my honor to introduce to you our guest for tonight, Mr. Jeevan Kumar Mittal. In today's world, where people are busy dealing with their own problems, Mr. Jeevan Kumar Mittal has been engaged in addressing many of the issues relating to the upliftment of the society and taking it through the proper channel to make tangible changes. There are numerous problems in the society that are unheard and need a voice to be heard, and he works relentlessly towards solving them with deliberate actions. And the mission, Mr. Jeevan Kumar Mittal, is changing the perception about problem solving. He has been doing this for more than a decade and has been addressing letters to the Honorable President of India in this regard. He believes that one cannot change the world, but one can cast a stone across the water to create many ripples. Mr. Jeevan Kumar
eminent accomplishment is the implementation extension of maternity benefit for working ladies from 90 days to 6 months by the government of India after his suggestion. With the thought of bringing about a change and abiding by the saying, pen is mightier than the sword, he has also written over 5,000 letters to the president in the last 9 years. Each letter has addressed a different issue, focusing on the different areas of improvement and eradicating the flaws in the society from the very roots. He has also worked hard to create awareness about the impact and responsibility of social media towards the upliftment of the nation and the power it has to make the unseen visible, the unsaid heard, the invisible pain and suffering felt. Mr. Mittal is also the publisher of Foursquare monthly newspaper and has written numerous articles on our constitution. His articles have such an essence that they have been published in the renowned Nav Bharat Times as well. A regular visitor to Parliament House, close to Rashtrapati Bhavan, for causes that he wants to highlight, Mr. Mittal thinks the distance is walkable as distance and time are not a problem when the vision is big and goals are high. With such a lively spirit and empowered soul, one can definitely walk 1,000 miles towards progress without worrying about what has been left behind. Itre se kapdo ka mehekna koi badi baat nahi hai. Maza to tab hai jab aapke vyaktitv se khushboo. At this juncture, I also feel honored to introduce you with Dr. Gail Hooker, a noble soul and a renowned psychologist. She has conducted so far 71 interviews with celebrated dignitaries prominent in their respective fields from all across the globe for the recognition of their innovative ideas. Her position is to provide a safe platform to talk about topics which are not usually discussed in the open, to inspire and encourage the audience who are in need of motivation. Today, in the 72nd episode of Deep Talks, we have with us Mr. Jeevan Kumar Mittal to share his wonderful life experiences and challenges. I invite you all to enjoy this terrific and inspiring conversation with him. I am sure that you will relish this beautiful talk and will also participate in by liking, sharing, and sharing about anyone's contributions. It is a person's personal opinion and suggestions conveyed for the progressive mindset. With this, information state communication open to the public and ma'am for leading the way up. Thank you, sir and ma'am. Thank you so much, Srishti, for joining me as a co-host of Deep Talks, virtual reality on love life and experiences. Thank you so much for joining us. And now we have Mr. Jeevan Kumar Mittal, a man who needs to be honored and applauded, not only on my show, but everywhere, wherever he goes. So namaste, Jeevan Kumar Mittal ji. Aapka bahut bahut swagat hai Deep Talks par. And this is an honor for me to conduct my 72nd episode, bringing you on air. A man who has done so much good for our society and the nation. मैं जानना चाहूंगी कि आपने ये प्रेरणा कहाँ से ली और आपकी लाइफ के बारे में थोड़ा बहुत हमारे व्यूअर्स भी जानना चाहेंगे कि आपको क्यों लगता है कि सोसाइटी की अपलिफ्टमेंट अभी तक प्रॉपरली नहीं हो पाई है और आप ऐसा क्या कर रहे हैं जो हमारी जनता जानना चाहेगी. So we would love to know, Jeevan Kumar Mittal, what have you done till now and aapne kya challenges face kiye aur kuch apni zindagi ke bare mein aap zarur share kare. Bharat ki sabse zyada teen main samasya hai, garibi, shiksha aur gandagi. Inke upar kisi sarkar ki koi positive soch nahi hai. Aaj bhi desh mein karodon log छात्र स्कूल नहीं जा पाते. हर जगह दिल्ली में या किसी भी जगह में किसी भी शहर में चले गंदगी मिलेगी, गरीबी है, शिक्षा है, तो सारी बातें आपस में कनेक्टेड है और इनका गवर्नमेंट का कोई प्रैक्टिकल हल नहीं है. कोई भी गवर्नमेंट, कोई नेता इन बातों को सीरियस लेने को तैयार नहीं है.
इन्हीं जनता की भलाई के लिए मैंने हमेशा सोचा है कि देश में गरीबी, शिक्षा और गंदगी दूर होनी चाहिए, और जनहित में और ऐसे ही सैकड़ों और बातों को मैंने रोज देखा है, झेला है, और मैंने गवर्नमेंट को प्रैक्टिकल सलाह दी है ताकि देश फॉरेन की तरह, लोग फॉरेन जाते हैं इस तरफ खुशहाल लगता है। आज मूवीज देखते हैं, कनाडा की, ऑस्ट्रेलिया की, यूरोप की, अगर हम मूवीज देखते हैं सब हमें साफ सुथरा हरियाली अच्छा लगता है, लेकिन भारत में कहीं भी जाइए आप सब जगह बुरा हाल है। उन्हीं सुधार के लिए मैंने हमेशा लिखा है ताकि देश और साफ सुथरा बढ़िया अच्छा हो सके। हाँ जी, तो मैं जानना चाहूंगी कि यू हैव रिटन 5,000 लेटर्स टू द ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, तो ये आपको लिखने की प्रेरणा कैसे मिली, और आपने ऐसे कौन से डिफरेंट आर्टिकल्स लिखे हैं जो हमारी ऑडियंस जानना चाहेगी, और कौन से ऐसे मुद्दों पर लिखे हैं जो इम्प्लीमेंट हुए फ्रॉम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया? यू हैव गॉट रिस्पॉन्सेज फॉर मोर देन 3,000 लेटर्स रिटन टू द ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, विच स्पीक्स वॉल्यूम्स, एंड अ पर्सन लाइक यू हैव डन सो गुड that it is bringing a change to the society and at large nation. हम जानना चाहेंगे वो कौन से मुद्दे हैं जिनके ऊपर आपने लिखा, और हाल ही में pandemic के during जो भी हालात हुए उसमें भी I'm sure कि आपने कुछ ना कुछ जरूर उम्मीद की किरण लोगों को दी होगी, और आपने क्या और किस मुद्दों पर लिखा, we would love to know. देश में हर आदमी की, औरत की, हर आदमी की, गवर्नमेंट से, वो एमपी, एमएलए से, कोर्ट में इतनी ज्यादा समस्याएं होती हैं। अगर आम आदमी कोई कोई प्रॉब्लम होती है तो आम आदमी आरटीआई लगा सकते हैं, पर आरटीआई से हम कोई गवर्नमेंट से सूचना, कोई हमारे पास सूचना देने का कोई मुद्दा नहीं है। कोर्ट में जाते हैं, पीआईए लगाते हैं, कोर्ट उसके ऊपर फाइल लगा जाते हैं। मैंने कई बार, हजारों बार गवर्नमेंट को सलाह दी है कि गवर्नमेंट को ऐसा मंच, कोई पोर्टल होना चाहिए जिसके ऊपर आम आदमी को अपनी कोई दिक्कत है किसी कोर्ट से, किसी भी तरीके का आदमी वहां अगर वो डाल सकता है तो उससे एक्शन होना चाहिए, सो दैट वो चीज ठीक होनी चाहिए। आपके रोड खराब है, गाय है, उसकी कहीं पर कोई केयर नहीं है, कोई सुनवाई नहीं है। तो मैंने हमेशा गवर्नमेंट को सलाह दी है कि ऐसा करना चाहिए कि सलाह कुछ सिस्टम अच्छा हो, सुधार हो, जनता को सूचना देने के बाद उसका कार्रवाई भी होनी चाहिए। मतलब हमेशा मैंने गवर्नमेंट का अगर मैंने प्रॉब्लम भी है साथ में उसका प्रैक्टिकल हल भी भेजा है मैंने, कि अगर वो ऐसा होना चाहिए तो होगा। मतलब हाँ जी, आपको यू आर कॉल्ड अ प्रॉब्लम सॉल्वर, तो आपको आपके कई आर्टिकल्स नवभारत टाइम्स में भी आ चुके हैं, जो हमारी ऑडियंस जानना चाहेगी कि आपने किन मुद्दों पर आर्टिकल्स लिखे हैं और जिनकी सराहना लोगों ने करी है। और ये बहुत ही अच्छी बात है कि somebody is working for the betterment of the nation. There are people who are looking for their own self-interest, they are self-centered. बट आप बिलीव करते हैं कि हम सबको इकट्ठे चलना चाहिए, वी शुड वर्क टुगेदर फॉर द बेटरमेंट ऑफ द नेशन। सो फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम ऑन डीप टॉक्स आई एम टॉकिंग अ लिटिल बिट ऑफ हिंदी बिकॉज वी वुड लव द ऑडियंस टू कनेक्ट बोथ द लैंग्वेजेस, एंड मातृभाषा है हमारे देश की, सो आई बिलीव दैट वी शुड ऑफ्टन यूज हिंदी ऑल्सो। सो आई एम ऑनर्ड दैट ही हैज रिटन मेनी आर्टिकल्स ऑन आवर कॉन्स्टिट्यूशन and he, they have been published in the Bharat Times. It's an honor for me to talk to Jeevan Kumar Mittal, and it will be an honor for you to see him speak about what he has written. Yes sir, all over to you. Aap bataye ki aapne kin muddon par articles likhe jo hamari janta janna chahegi, ki aapne kin kin cheezon par kaam kiya, aur aapko kya lagta hai ki kin cheezon par abhi bhi, kin muddon par abhi bhi kaam karna baki hai? तो भारत सरकार ने आज से लगभग 5 साल पहले नोटबंदी की थी, तो नोटबंदी में कहा गया था कि जनता को कैशलेस होना है। उस नोटबंदी के 6 महीने बाद जब राष्ट्रपति के चुनाव हुए, उसकी फीस 15,000 रुपए मैंने पे करनी थी। राष्ट्रपति सिलेक्शन के लिए पार्लियामेंट हाउस के अंदर गया, जब मैंने उनको बोला आपने, मैं डेबिट कार्ड से दे देता हूँ, क्रेडिट कार्ड से देता, कहते नहीं जी हम अभी कैशलेस नहीं हुए, उन्होंने मेरे से नगद ही लिए हैं। जिस पार्लियामेंट के अंदर से नरेंद्र मोदी ने कहा था कि कैशलेस हो जाओ, उसी संसद भवन के अंदर उसका जो थे उन्होंने मेरे से कैश लिया है। तो गवर्नमेंट के बोल कुछ और हैं, प्रैक्टिकल कुछ और हैं। गवर्नमेंट बोलने के बावजूद अपने आप को सुधार करना नहीं चाहती, और इसी गवर्नमेंट की जो गलतियों बेवकूफियों को मैं हाईलाइट में करता हूं। मैं गवर्नमेंट ने नोटबंदी को मेरा कर दी, अगर किसी भी वोट के ऊपर ध्यान से अगर देखेंगे तो भारत सरकार सिर्फ जो है वो गारंटर का रोल है, वो जो है रिजर्व बैंक को इशू देता है और उसके ऊपर लिख उसको छपाता है गारंटीड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट।
सेंट्रल गवर्नमेंट यस। किसी भी डील में गारंटर को डील करने का कोई राइट नहीं होता है। अगर भारत सरकार ने नोटबंदी किया, नोटों को रद्द किया, तो भारत सरकार को राइट, गारंटर को राइट ही नहीं होता। भारत सरकार ने नोटबंदी करके अल्लाह फुल काम किया है। रिजर्व बैंक अगर वो करता फैसला तो बात समझ आती थी। भारत सरकार ने गारंटर ने वो डील कैंसिल कर दी, उसको राइट ही नहीं था। ऐसी बहुत सी बातें मतलब रोज दिखती है, रोज रोज सारा दिन कुछ ना अखबार पढ़ने से, टीवी देखने से, कुछ ना कुछ रोज इतनी बातें दिखाई देती है, गवर्नमेंट की बेवकूफी दिखाई देती है। हाँ जी बिल्कुल। तो आपको लगता है कि डीमोनेटाइजेशन जो स्टेप उठाया गया ये सही है या गलत है? आप एक राइटियस अप्रोच वाले इंसान हैं जो इराडिकेट कर रहे हैं फ्लॉज सिस्टम में। सो आपने ये मुद्दा उठाया और आपने इसके ऊपर आर्टिकल्स भी लिखे हैं और आप कहते हैं कि न्यूज़पेपर पढ़ के आपको पता ही चल रहा है कि हमारी सरकार क्या कर रही है। हम किसी के एंटी नहीं बोल रहे हैं, बट हम उन चीजों के बारे में बोल रहे हैं जहाँ सिस्टम में फ्लॉज हैं। सो वी आर वर्किंग टुवर्ड्स द बेटरमेंट। हाँ जी हाँ जी। आप 5 साल बाद भी आज भी जनता को कैशलेस की हैबिट नहीं है। आज भी उससे ज्यादा नोट होंगे हाथों में है। 5 साल में भी कुछ इम्प्रूवमेंट नहीं हुई है। आज भी जाली नोट आ रहे हैं, आज भी लोग सिर्फ कैश में ही बिलीव करते हैं, क्योंकि लोगों के पास लोगों को जानकारी नहीं है या लोगों को फेथ नहीं है, लोगों को फ्रॉड इतने होते हैं, लोग आज भी कैश में फेथ करते हैं। तो नोटबंदी का कोई प्रैक्टिकल कोई ज्यादा लाभ नहीं हुआ है। बहुत लोगों को हानि तो हो गई पर लाभ ऑलमोस्ट नहीं हुआ है, नहीं हुआ है। सो आपके अकॉर्डिंगली अब आपने लिखे हैं जो आर्टिकल्स वो नवभारत टाइम्स में भी आए हैं और आप पब्लिशर भी हैं फोरस्क्वेयर मंथली न्यूज़पेपर के, तो हम जानना चाहेंगे कि ये कैसे हुआ और आपने कब सोचा कि आप एक पब्लिशर बनेंगे। ये जर्नी आप बताएं हमें कि आपने ये कैसे स्टार्ट करी और क्या सोचा आपने इस बारे में। मैंने सन 75 में दिल्ली से मतलब बीकॉम ऑनर्स की थी। गवर्नमेंट जॉब भी मिली इसलिए प्राइवेट काम किए। प्राइवेट का काम मतलब लोगों के फार्म भरना, लोगों के काम करना, गवर्नमेंट दफ्तरों में जाके काम करवाना। उस दौरान पता चला कि आम आदमी को गवर्नमेंट से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। किसी भी स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, MCD गवर्नमेंट के इतने सारे ऑफिस है, लोगों को बहुत ज्यादा बेशुमार प्रॉब्लम्स है। उन प्रॉब्लम को मैंने देखा जिला और उसके जो है उसके सोल्यूशन के लिए हमेशा मैंने लिखा मैंने कि गवर्नमेंट अगर ये हल हो तो ये फार्म। अब बहुत लोग आपके हाथ में फार्म आते होंगे, कई बार आपने ध्यान दिया फार्म में नाम लिख रहे स्पेस कम है, एड्रेस का स्पेस कम है, क्योंकि जो आदमी फार्म बनाता है उसने कभी अपने हाथ से नहीं भरा। अगर उसने एक बार फार्म बनेगा तो पता चलेगा कि फार्म में इतना स्पेस होना चाहिए, उसने फार्म बना के छोड़ दिया। जो हम जैसे आदमी जो फार्म भरते हैं उनकी सलाह कोई मानता नहीं है, इसलिए मिशन फार्म खराब रहते हैं या उसमें सही जगह नहीं होती, प्रॉपर स्पेस नहीं होती। तो वही ऐसी बहुत सी बातें हैं कि जो वो प्रैक्टिकल नहीं है, मतलब प्रैक्टिकल नहीं है। आप इन मुद्दों को उठाते हैं, जो रूल्स और इम्प्लीमेंट जो रूल्स बनाए जाते हैं वो इम्प्लीमेंटेशन में कहां उनके फ्लॉज आते हैं। तो दैट्स अ वेरी गुड अप्रोच, बहुत अच्छी अप्रोच है कि अगर हम कोई सिस्टम में रूल बना रहे हैं तो हम खुद पे अपनाएं पहले और उसको कर देखें। इट्स लाइक यू नो कि हमें उसको उसके बारे में पूरा पता होना चाहिए, उसके पॉजिटिव्स प्रोस एंड कॉन्स, और तभी हम उसको भारतवासियों को दे सकें। वो रूल्स वैसे होने चाहिए। ये आपकी सोच है और ये सोच बहुत ही अच्छी है मिस्टर मित्तल जी कि आपने ये मुद्दे उठाए। सबसे ज्यादा सोचने और समझने की बात ये कि आपने यू हैव वर्क्ड टू क्रिएट अवेयरनेस अबाउट द इम्पैक्ट ऑफ सोशल मीडिया टुवर्ड्स द नेशन। तो ऑडियंस वुड लव टू नो कि आपने सोशल मीडिया एज एन आर्टिकल क्यों उठाया, कि आप इसके माध्यम से या इसके माध्यम से आप क्या अवेयरनेस पैदा कर रहे हैं और आप क्या करना चाहते हैं। मैं तो अगर अपनी कोई बात किसी MP MLA के पास जाते हैं वो हमारी कोई बात कहीं सुनने को तैयार नहीं होते। हर जगह नो एंट्री का बोर्ड लगा होता है, पता चलता है कि MP शहर में नहीं है, आउट ऑफ टाइम है। तो इसलिए मैंने सोचा कि तो राष्ट्रपति को भेजा जाए, वहां से अपने यहाँ प्रॉब्लम, क्योंकि क्योंकि वहां जो है मतलब ऑनलाइन चॉइस है, फ्री ऑफ चॉइस है, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट है, ऑनलाइन चॉइस है। तो मैं अपने ऑफिस से जो भी प्रॉब्लम या समस्या मेरे दिमाग में आती है उसको मैं मतलब गवर्नमेंट की साइट पे, राष्ट्रपति की साइट पे ऑनलाइन डाल देता हूँ मैं, ताकि वहां से अपने जाएगी कहीं ना कहीं जाएगी। तो हमने जो मैटर भेजा है उसकी फाइल ओपन होनी है, देर से अपने आगे जाएगी कहीं ना कहीं
महीने में, दो महीने में, साल में, छह महीने में, कहीं ना कहीं धीरे धीरे जवाब उसका आएगा ही आएगा। मतलब ट्रू। सो आप एक उम्मीद है लोगों के लिए जो घर बैठे हैं या जो काम करते हैं कि कोई तो ऐसा है जो आर्टिकल्स लिख कर एक उम्मीद लगा रहा है सरकार से। इट्स वेरी गुड टू डू समथिंग। यस बता दो, पासपोर्ट का फॉर्म होता था पहले। हाँ जी, पासपोर्ट के फॉर्म में एक सवाल होता था, जहां पर रहते हैं आस पास दो लोगों के नाम पते उसमें भरिएगा। हाँ जी, आज की डेट में दिल्ली जैसे शहरों में लोग अपने आस पास दो लोगों को नहीं जानते, नहीं जानते, वेरी राइट, नहीं पता। शॉर्ट में शायद लोगों को बाटिया है या खन्ना है, उसको पूरा नाम नहीं पता लोगों, सोहन लाल खन्ना नहीं पता लोगों को। हाँ जी बिल्कुल, आस पास लोगों को पूरा नाम भी नहीं पता, उनका कारोबार भी पता। तो मैंने लिखा था कि जब लोगों को जानकारी नहीं है तो फॉर्म में सवाल नहीं होना चाहिए। मेरी सलाह के बाद आज के पासपोर्ट फॉर्म देखेंगे, पांच साल पहले का और आज का फॉर्म देखेंगे। आज गवर्नमेंट ने पासपोर्ट फॉर्म से दो वाहनों के नाम की जरूरत नहीं है जी। आज सिंपली अपना अपना भरिए, दो पड़ोसियों के नाम पता की जरूरत नहीं है, क्योंकि लोग जानते नहीं किसी को, या ऊपर है तो खन्ना सा, काला सा, मोटा सा, लेकिन लोगों का पूरा नाम ही नहीं पता। हाँ जी, आप बहुत बहुत ही सही मुद्दों के बारे में बात कर रहे हैं। आज की डेट में ये जो वर्चुअल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स भी, जैसे मेरा खुद का एक प्लेटफॉर्म है, मैं एक साइकोलॉजिस्ट होने के नाते इन लोगों को बताना चाहूंगी कि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि हम सोशलाइज करें। वी शुड मीट एंड ग्रीट पीपल एंड वी शुड नो आवर नेबर्स सो दैट वी शुड नो व्हेन वी रिक्वायर हेल्प एंड वी कैन आस्क फॉर हेल्प। काउंसलर्स, पहले पंचायत होती थी, घरों में ही प्रॉब्लम्स, जॉइंट फैमिली में सोल्यूशंस मिल जाते थे, बट अब जीवन कुमार मित्तल जी ने जो बोला है वो कोई जोक नहीं है। इट्स अ रियलिटी दैट पीपल आर डाइंग बिकॉज दे डोंट हैव एनीबॉडी, नॉट इवन अ सिंगल पर्सन टू स्पीक टू अबाउट देयर ओन इश्यूज। सो आई एम वेरी ग्रेटफुल दैट ही इज ब्रिंगिंग सम रियलिस्टिक कॉन्सेप्ट्स टू दिस शो एंड आई एम वेरी हैप्पी टू होस्ट हिम बिकॉज आफ्टर अ ब्रेक आई नीडेड समबडी लाइक हिम टू बी ऑन माई शो टू स्पीक सम ऑनेस्ट फैक्ट्स अबाउट वेयर आवर नेशन इज गोइंग एंड व्हाट पीपल आर डूइंग। His eminent accomplishment is implementation of the extension of maternity leave from 90 days to 6 months by the government of India. What more can somebody ask for? जब लोग लिखते हैं तभी कुछ एक्शन होते हैं, और हमें सोचना चाहिए कि हम इतने सेल्फ सेंटर्ड इतने हो गए हैं कि हम दूसरों के बारे में कभी एक सोच रखते ही नहीं है कि हम किसी को पूछ लें किसी को क्या जरूरत है। So this man has accomplished something in his life but is still grounded. तो हम सुनना चाहेंगे उनकी जुबानी कि उन्होंने ये eminent accomplishment जो implement हुई है maternity leave from 90 days to 6 months by the government of India, it's a benefit to not only the women but the husbands of the wives, जो you know they are producing kids and they can look after the child. This is a very important act which has been implemented by the government of India. Very few souls work for people like us. And it's an honor, sir. Totally, it's an honor for us because जो घर बैठे हैं और जो कुछ करते नहीं उनमें वो दम ही नहीं जो आप में है, और वो जज्बा जिंदगी में होना बहुत जरूरी है, वो जुनून होना कुछ करने के लिए औरों के लिए, it's very important and it brings a change. And I'm lucky and fortunate कि आप जैसे व्यक्ति हमारे platform पे आए हैं और अपने मुद्दों को लेकर आवाज उठाना चाहते हैं। तो क्या आप हमें कुछ बताना चाहेंगे कि दिस इम्प्लीमेंटेशन ऑफ एक्सटेंशन ऑफ मैटरनिटी लीव, एज वी हैड अ टॉक अबाउट ब्रेस्ट फीडिंग ऑल्सो, वी वर मेंशनिंग अबाउट दिस टॉपिक दैट पीपल डोंट टॉक अबाउट इट एंड यू हैव एक्टेड अपॉन इट बाय राइटिंग लेटर्स टू द ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। वी वुड लव टू नो फ्रॉम योर ओन वर्ड्स दैट व्हाट हैव यू डन टू अचीव दिस। ये इंस्पिरेशन आपको कहां से आई, और मुझे मतलब जाहिर सी बात है कि बातें करते हुए आपको ये दिक्कत दिखी और आप एज अ प्रॉब्लम सॉल्वर आपने ये प्रॉब्लम सॉल्व की, और आप कहीं ना कहीं हकदार हैं उस ऑनर के, बट हमसे जितना हो पाएगा वी विल बी एबल टू ऑनर यू ऑन दिस शो। वी वुड लव टू नो जीवन कुमार मित्तल कि ये बात कैसे हुई। तो गवर्नमेंट ने एक ऐड दिया था अखबार में कि हर बच्चे का अपनी माँ का दूध पीने का 6 महीने का अधिकार है। yes. तो गवर्नमेंट ऐड दिया। अब एक तरफ माता को सिर्फ 90 डेज की छूट मिलती है, एक तरफ गवर्नमेंट कह रही है कि बच्चे को अपनी माँ का दूध पीने का 6 महीने का राइट है, तो दोनों बातों में तालमेल नहीं था। तो बच्चा अपने राइट का तभी यूज कर पाएगा जब माता अगर 6 महीने के लिए ऑफ हो या उसके पास हो। तो यही मैंने गवर्नमेंट से कहा, बच्चे के राइट के लिए माँ को भी 6 महीने की छुट्टी मिलनी चाहिए, तो बच्चे का राइट
हो सकेगा, उस बात के ऊपर प्रैक्टिकल लगा उनको गवर्नमेंट को, फिर उन्होंने गवर्नमेंट में उसके बाद उसको वो चेंजेस करी उसको रूल्स को. हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, दैट इज अ वंडरफुल थॉट एंड दिस इज अ वेरी बिग अचीवमेंट एंड इट इज अ गुड बेनिफिट फॉर ऑल द लेडीज हु आर द फैमिली वे, एक्चुअली वर्किंग वाइफ्स के लिए भी, वर्किंग मदर्स के लिए भी इट्स अ बिग स्टेप. तो आपको अभी अगर सवाल ये पूछा जाए कि ऐसे और से कौन से मुद्दे बचे हैं जिनके ऊपर आप लिख रहे हैं और आप बेटरमेंट चाहेंगे उन इश्यूज पर फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कि वो देखें इन मुद्दों को और काम करें, तो ऐसे कौन से ऐसे मुद्दे अभी बचे हैं जो आप सोच रहे हैं कि आप उनके बारे में लिखेंगे और लोगों को इनकरेज करेंगे या एक सजेशन देंगे जो हमारी यंग जनरेशन है कि वो ऐसा क्या अपनाए अपनी लाइफ में कि वो और बेटर एंड क्वालिटी लाइफ जी सके. आपके पास पैन कार्ड, वोटर कार्ड, आधार कार्ड, पासपोर्ट, डीएल, कई सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं. हाँ जी. आप अगर अपना एड्रेस बदलते हैं तो आपको उन सारे डॉक्यूमेंट्स में अपना एड्रेस चेंज करवाना पड़ता है. ट्रू. हर जगह की फीस अलग है, फार्म अलग है, बॉर्डरेशन अलग है. तो मैंने गवर्नमेंट सलाह दिया कि गवर्नमेंट की एक साइट या पोर्टल ऐसा होना चाहिए, अगर कोई आदमी शिफ्ट करता है तो एक जगह सूचना होनी चाहिए. हाँ जी. सूचना से सब जगह वो ऑटोमेटिक उसके जितने और डॉक्यूमेंट है, पैन कार्ड, वोटर कार्ड, आधार कार्ड, पासपोर्ट, सब में ऑटोमेटिक होना चाहिए ताकि आदमी को बार बार हर जगह ना कहना पड़े कि मैंने बदल लिया, पता बदल लिया, पता वहां भी जाओ, पासपोर्ट पे जाके बोलो, पैन में जाके बोलो, बैंक में जाके बोलो, ड्राइविंग लाइसेंस में जाके बोलो, एक जगह बोलने काफी होना चाहिए. बाकी गवर्नमेंट को अपने आप वो तो बाकी वो एक सूचना को गवर्नमेंट को बाकी सब में भेज के सारे डॉक्यूमेंट वो ऑटोमेटिक. बिल्कुल बिल्कुल, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम एक ही जगह, जैसे इट इज लाइक मॉल कल्चर, हम एक जगह जाते हैं तो हमें काफी सारी सुविधाएं मिल जाती हैं. और जो आपने बात बोली है ये बहुत ही जायज सी बात है कि हम धक्के खा खा कर एक जगह नहीं, दूसरी जगह नहीं, तीसरी जगह हम फॉर्म ही भरते रह जाते हैं और अपने एक नाम चेंज करने के लिए हमें इतने फॉर्म भरने पड़ते हैं. इट्स अ रियलिटी बेस्ड कॉन्सेप्ट जो आपने बोला है कि हमें एज अ प्रॉब्लम सॉल्वर अप्रोच को देखना चाहिए. जब हम कोई सोल्यूशन ढूंढते हैं तो उसका हमें जब क्वेश्चन पता है तो हम सोल्यूशन जल्दी से ढूंढते हैं, हमें रिजॉल्व करने की स्ट्रैटेजीज पता होनी चाहिए. और आप एक ग्रेट प्रॉब्लम सॉल्वर हैं तो आपको मैं ये पूछना चाहूंगी जीवन कुमार मित्तल जी कि आपको लगता है, जैसे ये शोज मैं कंडक्ट करती हूँ, ऐसे और भी लोग करते होंगे डेफिनेटली, कि एक ऑनेस्ट पर्सन को बहुत ज्यादा स्ट्रगल करनी पड़ती है अपने मुद्दे उठाने के लिए, और आज के डेट में मीडिया वाले इन बातों को दबा देते हैं बिकॉज ऊपर से प्रेशर आता है और डर लगता है लोगों को ऐसे मुद्दों के बारे में बात करते हुए. ये मैं आपसे जानना इसलिए चाहूंगी बिकॉज देर आए दुरुस्त आए, सच्चाई की जीत हमेशा होती है और अपने संस्कारों पर चलकर अगर सच्चाई के पथ पर कोई चल रहा है तो उसका जज्बा अगर कायम है तो डेफिनेटली अचीवमेंट्स होती ही है लाइफ में, चाहे देर से हो, बट उस अचीवमेंट का स्वाद और मजा ही कुछ और है. क्या आप इन बातों पे विश्वास रखते हैं और क्या आपकी सोच भी ऐसी ही है? और मैं जानना चाहूंगी आपसे कि इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे लर्निंग होती है विद एवरी गेस्ट एंड कॉन्वर्सेशंस होती हैं जो बहुत गहरी बातों पर होती हैं, क्या ये मुद्दे बिल्कुल सही हैं और क्या इनके ऊपर बातचीत होती रहनी चाहिए ताकि हमारी जनता ये देखे, अपनाए और जो लोग हमारे विदेश में भी बैठे हैं वो भी जान पाए कि ऐसे मुद्दों पर बातें होनी जायज है? आपका बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है और ये कंटिन्यू होना ही चाहिए. थैंक यू सो मच. और आप इन एक्सपीरियंसेस के बारे में जहां पे बोल्ड टॉपिक्स हैं जैसे वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर आपने मैटरनिटी लीव और ब्रेस्ट फीडिंग के ऊपर इम्प्लीमेंट करवाए एक्ट्स, आप लेडीज के लिए कुछ आर्टिकल्स जो आपने लिखे, क्या आप हमें कुछ बताना चाहेंगे उनके बारे में? आपको ये प्रेरणा आपकी मिसेज, आपकी मदर, या कहां से आपको ये मिली, या आपने आस पड़ोस के लोगों को देखा प्रॉब्लम्स, या आप जहां वर्क करते थे आपने वहां वो प्रॉब्लम्स को देखा कि ये मुद्दे अराइज हो रहे हैं, या कोई संगठन में, या आपने कहां से देखा और आपने ये सोच कैसे बनाई? समाज में ही आसपास ही सब दिखाई देता है, कहीं ना कहीं दिखता है, वहीं से तो प्रॉब्लम मैं देख के ही लिखता हूं. बिल्कुल बिल्कुल. हमारे साथ कुछ व्यूअर्स जुड़े हैं. कृष्णन जी वेरी गुड इवनिंग, रासू जी गुड इवनिंग जी, उन्होंने आपको वेलकम किया है, वार्म वेलकम. जीवन कुमार जी ग्रेट टू सी यू, कीप रॉकिंग. रीता जी जुड़ी हैं, उन्होंने हाय ग्रीटिंग्स दी हैं. एंड हमारी को होस्ट सृष्टि शर्मा जी ने बिल्कुल लिखा है, सर आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, बच्चों को सबसे ज्यादा उसी टाइम जरूरत होती है माँ की,
एंड थैंक यू फ्रॉम ऑल वर्किंग वाइफ्स. सृष्टि जी ने बिल्कुल लिखा है, बिल्कुल ये बात प्रॉब्लम है. कुछ भी चेंज हो तो सब जगह बहुत पेपर वर्क देना पड़ता है. रिसेंटली उन्होंने भी अपने डॉक्यूमेंट्स में नाम चेंज करवाए हैं और उनको पता है कि ये दिक्कत कितनी बड़ी है, कि बैंक में जाकर सर नेम चेंज करना, पासपोर्ट में चेंज करना, फादर मदर की कास्ट अगर मैरिज हो जाती है इंटरकास्ट, कितनी बड़ी प्रॉब्लम्स और इश्यूज आते हैं. सो आप हमारे एजुकेशन सिस्टम के लोगों को क्या टिप्स और सजेशन देना चाहेंगे? क्या आपको लगता है हमारी एजुकेशन सिस्टम ये पैंडेमिक के ड्यूरिंग जो ऑनलाइन हुई, क्या ये सफिशिएंट है, या जो हमारी क्लासरूम टीचिंग है वो बरकरार होनी चाहिए, और हमारे एजुकेशन सिस्टम को क्या इंप्लीमेंट करना चाहिए? बिकॉज ये पैंडेमिक ने हमें सिखा दिया वैल्यू ऑफ एजुकेशन बिगिंस फ्रॉम होम, एंड पेरेंट्स बच्चे के पहले पहले गुरु होते हैं जो उनको संस्कार देते हैं बच्चों को. तो आप इस मुद्दे के बारे में क्या आपने कुछ लिखा है, या क्या आप कुछ कन्वे करना चाहेंगे हमारी ऑडियंस? मेरे घर में मेरा वो 8 साल का दोता आता है, मेरे साथ ही रहता है, आता रोज आता है. अब ऑनलाइन क्लास होती है, लेकिन ऑनलाइन क्लास में आमतौर पर किसी का ध्यान नहीं होता है कि जो स्टडी या एजुकेशन स्कूल में जाके हो सकती है, घर में बिल्कुल नहीं हो सकती है. हाँ जी बिल्कुल. घर में तो बच्चे के पास चॉइस है कि वहां बैठे या ना बैठे, ऑनलाइन रहे या ऑफलाइन रहे, उसके पास चॉइस है पूरी, वो पूरी चॉइस है उसके पास. और एक घर में अगर 3 बच्चे हैं, तीनों के पास फोन नहीं है ऑनलाइन की, तो कोई अच्छी बात नहीं है. स्कूल ही खुलने चाहिए. स्कूल खुलेंगे, बच्चा रोज कहना नहीं जाना चाहता है. हर आदमी कोई ना कोई बाहर जाना चाहता है, पार्क में, ओल्ड एज है, जवान है, हर आदमी कहना कहीं बाहर जाकर अच्छा लगता है अपने एज की. और 100 लोग मिलते हैं तो स्कूल साथ खुलने चाहिए, सोलर बच्चे बाहर जाए और ज्ञान लेने की अच्छी बात है. और ऑनलाइन कोई बहुत अच्छी बात नहीं है. हाँ जी, अभी हमने हाल ही न्यूज़पेपर में ये टॉपिक पढ़ा है जो मैं आपसे पूछना चाहूंगी, एयर पोल्यूशन के बारे में. दिल्ली में, आप दिल्ली से हैं तो आपने इन मुद्दों पर बातचीत करी है, कभी आर्टिकल्स लिखे हैं कि एयर पोल्यूशन हमारे दिल्ली में इतनी बढ़ गई है, और वर्क फ्रॉम होम सबके लिए हो गया, अब तो जरूरी कर दिया गया है कुछ जगहों पर, और बातचीत अभी भी जारी है कि कैसे क्या किया जा सकता है. तो मैं कुछ जानना चाहूंगी इस बारे में कि आपकी क्या सोच है, आपकी क्या राय है. तो दिल्ली के सीएम रोज कहते हैं कि पंजाब से पराली के धुएं से दिल्ली में ये सब जिससे प्रॉब्लम हो रही है. और दिल्ली के सीएम जिनको खांसी भी है, तो वो खुद अभी पंजाब में जाके वो चुनाव का भाषण कर रहे हैं. बिल्कुल, जहां तक वो पराली का धुआं आता है, उनको वहां बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए. मतलब श्योर बिल्कुल सही. तो ये तो एक राजनीति में मतलब बदनाम करने, दिल्ली में बहुत ज्यादा धुआं है, बहुत ज्यादा खराब है, लेकिन इसके लिए किसी को हल नहीं है. गाड़ियां हो चुकी हैं, इतने ज्यादा कारखाने हैं, गवर्नमेंट को कुछ नहीं पता, गंदगी बहुत है, उसी वजह से इस समस्या का प्रैक्टिकल हल भी कुछ नहीं है, बहुत ज्यादा खराब हाल है दिल्ली. तो मैं आपसे और एक सवाल पूछना चाहूंगी कि आप पब्लिशर हैं फोर्स्क्वायर मंथली न्यूज़पेपर के, कि आपको किस प्रकार के आर्टिकल्स प्रभावित करते हैं? एनवायरमेंट से रिलेटेड, पॉलिटिकल तो आपको करते ही करते हैं, आप रेगुलर विजिटर हैं पार्लियामेंट हाउस के, आप एक चेंज लाना चाहते हैं, तो आप किस प्रकार के फ्यूचर जेनरेशन में लोगों को देख पा रहे हैं? क्या आपको लगता है कि एक आवाज चेंज ला सकती है, क्या एक कलम वो जज्बा रखती है कि हम लोगों को हिला सकें, क्या हम लोगों के इमोशंस तक पहुंच पाएंगे, क्या वो लोग जो सच्चे हैं वो न्यूज़पेपर्स वाले और मीडिया चैनल्स के थ्रू कहीं ना कहीं कुछ चेंजेस इंप्लीमेंट करने में कामयाब हो सकते हैं, जैसे मैं कर रही हूँ अपने शो के थ्रू, आप अपनी इंक के थ्रू, आर्टिकल्स के थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन पे लिख रहे हैं, तो बहुत ही बड़ी सराहना वाली बात है ये. बट मैं जानना चाहूंगी आपसे कि आप किस उम्मीद पर चल रहे हैं, ये आश्वासन आपको सरकार देगी या लोग देंगे, या वो जो बदलते हुए लोग आप देख रहे हैं जिनसे आप बात करते हैं, वो आपको एक और उम्मीद देते हैं कि अभी एक और आर्टिकल लिखना बाकी है, क्या पता कल फिर एक दिन कोई होप या कोई किरण जरूर दिखेगी. मतलब देश में आम सबसे ज्यादा प्रॉब्लम एक आम आदमी की इतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स है, और गवर्नमेंट किसी भी लेवल में चाहे कोर्ट हो, एमपी हो, एमएलए हो, पार्लियामेंट हो, को आम आदमी की कहीं कोई सुनवाई ही नहीं है.
तो किसी कोर्ट में या किसी एमपी हाउस में कोई बेल नहीं कि आम आदमी जाके वो घड़ियाल खींच दे और अंदर से गया जी क्या कहना, ऐसा कुछ नहीं है। आम आदमी की कहीं की सुनवाई नहीं है। आम आदमी अगर बॉम्बे अगर शिफ्ट होता है कहीं एड्रेस चेंज करना हर जगह कहा जाता है कोई प्रूफ ले आओ जी। हाँ जी बिल्कुल, कहीं से भी कुछ प्रूफ ले आओ, वो कहां से स्टार्ट करे उसको समझ नहीं आता। कहीं से भी हर आदमी कहता है कुछ भी ले आओ मैं आपका मैं ऑर्डर कर दूंगा, कुछ पर कहां से लाए शुरुआत इसका कोई ये नहीं बताता कि यहां से शुरू करो, कोई नहीं बताता उसको। मैंने बोला था वो आदमी नई जगह जाता है तो जहां रहता है वहां के थाने में जाके एक फार्म जाके भर दे, खुद थाने में जाए फार्म भर दे कि मैं यहां रहता हूं, तो मोड़ लगाए इसका मतलब आदमी वहां आया है, फिजिकली आया है। थाने में घोषणा उसने अगर की है तो वो घोषणा सब जगह वैलिड होनी चाहिए। हाँ जी, मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहूंगी, ये ठोस सवाल है, क्या आजकल के वकीलों पर और पुलिस वालों पर आप विश्वास कर सकते हैं? जब हम थाने जाते हैं कई ऐसे रेप केसेस हुए हैं, कई ऐसी चीजें हुई हैं, ईव टीजिंग बहुत कुछ हुआ है, करप्शन हर जगह है, हर एक फील्ड में है, तो आपने क्या इन चीजों को खुद एक्सपीरियंस किया है? आपके सामने ये चीजें हुई हैं तो आपने मुद्दे लिखे हैं या आपने अखबारों से पढ़कर और लोगों से सुनकर ये मुद्दों पर काम किया है? हर तरीके से खुद देखी भी है, झेली भी है, मेरे पास वो क्लाइंट्स आते हैं उनकी प्रॉब्लम सुनना भी, हर तरीके से मैं कैच करता हूं मैं, और जो प्रॉब्लम कहीं से भी आती है चाहे न्यूज़पेपर से क्लाइंट से या खुद देखने से भी उनको हाँ। मैं आगे बनाता हूं मैं। हाँ जी, अगर आप आमतौर पर भारतीय क्या मेन समस्या है कि जितने भी गवर्नमेंट का स्टाफ है ऑफिसर्स वगैरह है उनको गवर्नमेंट ने कार दी होती है, अब कार की सीट पे बैठ के ऑफिस जाते हैं उनको में कोई समस्या नहीं दिखती, बिल्कुल क्योंकि अपनी कार के पीछे आराम से बैठ के जाए, उनको रास्ते में वो अपने घर से ऑफिस तक गए कोर्ट तक गए उनको रास्ते की कोई समस्या नहीं दिखती। तो मैंने गवर्नमेंट को सलाह दी थी गवर्नमेंट के जितने भी वो ऑफिसर्स हैं हाँ जी उनको थ्री व्हीलर में या रिक्शा में जाना चाहिए, अगर रिक्शा में आदमी जाएगा टू व्हीलर पे या थ्री व्हीलर में जाएगा उसको भारत का बहुत कुछ दिखेगा। बिल्कुल, आपने आंखें खोल दी उन व्यूअर्स की, ऑडियंस की, कि आपको कोई प्रॉब्लम सॉल्व करनी हो तो आपको उनके लेवल पे आना पड़ता है। हाँ जी बिल्कुल, आप बिल्कुल बहुत ही स्पष्ट शब्दों में आपने ये कन्वे किया है कि आप जिंदगी रोज टिंटेड ग्लासेस के साथ नहीं जी सकते माय डियर व्यूअर्स। आपको अगर एक गरीब की समस्या का हल करना है तो आपको उनके लेवल तक आकर उस प्रॉब्लम को हल करना होगा। सो इट्स अ वेरी गुड एग्जाम्पल एंड आई ऑल्सो बिलीव जब इंसान एक लो होता है जिसके पास चार कमरे हैं, अगर वो रिक्शे वाले को देखे उसके पास घर नहीं है, वो पेड़ के नीचे खाना खाकर आराम से सो रहा है लेकिन उसे कोई बीमारी नहीं है। आज की डेट में हम जैसे लोग जहां पर अच्छे घर मिले हैं, पेरेंट्स ने सब कुछ दिया है, बच्चों को थैंक यू करना चाहिए पेरेंट्स को, अपने एंसेस्टर्स को, भगवान को, कि हमारे चलते फिरते भगवान ने हाथ, देखने को आंखें, बोलने को मुंह, सब कुछ दे रखा है, लेकिन फिर भी हम बिल्कुल डर के साथ बैठे हैं कि हम अगर कुछ बोलेंगे और कुछ करेंगे तो क्या रिजल्ट होगा। क्या हम रिजल्ट से डरते हैं या क्या हम अपने आप से डरते हैं? क्या हम उस झूठ के पर्दों को पहने रखेंगे या उतारेंगे? तो मिस्टर जीवन कुमार मित्तल ने ऐसे कई पर्दे उतारे हैं लोगों के, आई एम श्योर कि वो और भी अच्छा करते रहेंगे, बट ऐसा कोई भावुक एक्सपीरियंस मिस्टर जीवन कुमार मित्तल शो पे जो आप बताना चाहेंगे जिसने आपका हृदय हिला दिया और आप चाहेंगे कि जनता उस टॉपिक के बारे में सोचे, उनमें से कुछ ऐसे टॉपिक्स मैंने एक्सपीरियंस किए हैं जो लड़कियों से मैंने सुने हैं, चाहे वो मैरिटल रेप हो, चाहे वो लिव इन रिलेशनशिप्स हो, जिनके ऊपर मैं काम करती हूँ, उसी वजह से मैंने ये शो शुरू किया, बिकॉज कई ऐसे मुद्दे हैं जो कमरों में पति और पत्नी डिस्कस नहीं कर सकते जबकि वो एक रिश्ते में है और शादीशुदा है। कई औरतें दब रही हैं और कईयों के साथ जुल्म हो रहे हैं पर कोई बोल नहीं पा रहा या कोई हेल्प नहीं मांग सकता। हर जगह काउंसलर्स बिठाए जाते हैं, इवन स्कूल्स में बिठाए जाते हैं, लेकिन बच्चे उनके पास जाने से डरते हैं और परसेंटेज के पीछे सुसाइड हो रहे हैं। तो आपका कोई ऐसा मुद्दा जो आपने एक्सपीरियंस किया हो हाल ही में जिसके ऊपर आप भावुक हुए और आप चाहते हैं कि जनता सुने? आम भारत में जितनी ज्यादा प्रॉब्लम, वो सिर्फ धर्म की वजह से ज्यादा प्रॉब्लम, हर जगह हिंदुस्तान में धर्म का इतना ज्यादा हावी हो चुका है। हिंदू मुस्लिम, हिंदुओं की सोच है कि मुसलमानों को पाकिस्तान भेज दो या सबको उठा के महासागर में डाल दो इनको जी।
हाँ जी इतनी जगह इतना धर्म के ऊपर समाज के ऊपर इतना ज्यादा हंगामा होता है, उसमें फ्राइडे को नमाज पढ़ ली, जगह घेर ली, इतना ज्यादा वैर भाव हो गया है, वो शादी हो गई, उसने उससे शादी कर ली, हिंदू ने मुस्लिम शादी कर ली, इतनी ज्यादा इसके ऊपर लोगों का दिमाग खराब हो रहा है। तो ये सब धर्म हाँ के जी नेताओं की वजह से हो रहा है। अब मैंने हाँ जी मैंने गवर्नमेंट को सलाह दी है कि जब किसी की शादी रजिस्टर करते हो, उसको हिंदू मैरिज एक्ट या सिख मैरिज एक्ट की जगह सिर्फ एक मैरिज एक्ट होना चाहिए। वंडरफुल, दैट्स अ वंडरफुल थॉट। आई मीन दिस इज दिस हाँ जी धर्म बहुत का सवाल ही मत करो ना, उसमें कौन है? जो प्राणी हाँ आदमी जी होने बिल्कुल बहुत है, एक आदमी बिल्कुल होने बहुत है ना बच्चे, उसका धर्म बिल्कुल हिंदू बिल्कुल है या नहीं है या सिख है, हिंदू मुस्लिम शादी नहीं हो सकती, वो लव जिहाद हो गया, वो आपको क्या लेना देना स्वास्थ्य से। और कोई हाँ जी बिल्कुल 18 बिल्कुल साल 20 साल का जहां पर एज लिमिट कर दी उसके ऊपर करना चाहता है तो उसको करने दीजिए। आप सिंपल फॉर्म होना बिल्कुल चाहिए, बिल्कुल मेरी इससे बिल्कुल शादी करनी, ठीक बात है बस। हाँ जी बिल्कुल। कभी उन्होंने कभी काफी जेंडर्स के लोग, लेस्बियंस, गेज, अब काफी मैरिजेस लीगलाइज हो गई हैं, और अब धीरे धीरे कॉन्स्टिट्यूशन भी इस तरफ आ ही रही है कि मॉडर्न जमाने में लोग ये मुद्दे उठा रहे हैं, कहीं जिहाद हो रहे हैं तो कहीं लड़ाइयां हो रही हैं, लेकिन लड़ाइयों के बाद ही हमारे जनता समझे क्या ये जरूरी है, या हमारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स पर जहां पे कोई लोग बोल रहे हैं और सजेशंस दे रहे हैं, क्या उनको सुनकर भी कोई इम्प्लीमेंटेशन करे तो वो उनके लिए अच्छा है? क्या ये बातें प्यार से नहीं हो सकती? क्या लड़ाई, जिहाद और ये सब करना, आवाज उठाना, मोर्चे करना, जैसे अभी फार्मर्स के प्रोटेस्ट के बारे में ही बात कर लेते हैं, ये हाल ही में जो इम्प्लीमेंटेशन हुए हैं, इतना टाइम लग गया सरकार को ये करते हुए, इस चीज पे एक्शन लेते हुए, इसके बारे में आपकी क्या सोच है? वो तो सरकार ने जानबूझ के हालात खराब किए हैं। अगर खैर मुल्क किसानों की वो समस्या थी, गवर्नमेंट ने हमेशा कह दिया कि हमने किसी की नहीं सुननी है, जबकि गवर्नमेंट को हमेशा हर एक की सुननी चाहिए, उनकी जो प्रॉब्लम है सुननी चाहिए। ठीक है, उनको आश्वासन देना चाहिए कि हम आपकी हमने आपका मांग पत्र ले लिया, इसको देखेंगे, इनको गौर करेंगे। बिल्कुल, दिस इज अब इम्पोर्टेंट आज की डेट में गवर्नमेंट के किसी लेवल के ऊपर जनता की कोई सुनवाई ही नहीं है, इसलिए मोर्चा या प्रदर्शन या रास्ता रोको, रेल रोको वगैरह होते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट तो गवर्नमेंट ने सुनना बिल्कुल बंद कर दिया है। हाँ गवर्नमेंट जी ऐसा बिल्कुल एक मंच ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होना चाहिए, जनता की जो समस्या है किसी भी किस्म की समस्या 24 घंटे जब चाहे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को बदल सके, हाँ जी उस बिल्कुल समस्या हल हो जाएगी। बिल्कुल के मन में बिल्कुल जो होता है कि मेरे कुछ कहना है, वो कहने के लिए उसको कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, उसकी कहीं कुछ सुनवाई नहीं है। हाँ जी बिल्कुल। जितने भी मैटर्स कोर्ट में जाते हैं, चाहे प्रॉपर्टी रिलेटेड हो, चाहे मैरिज रिलेटेड हो, चाहे डिवोर्स रिलेटेड हो, मैं देख रही हूँ कि इनका कोई हल नहीं है। ये स्टे ऑर्डर्स मिल जाते हैं, काफी सालों साल मैटर्स चलते रहते हैं और जेनरेशंस टू जेनरेशंस खराब हो जाती है। इट्स अ वेरी सैड मैटर, बट इट्स अ फैक्ट दैट इज डिस्ट्रॉइंग अ कंट्री, एंड बेटरमेंट ऑब्वियसली इज नॉट देयर। वी कैन नॉट सी एनी बेटरमेंट इन इंडिविजुअल्स। इट्स ओनली अबाउट डिस्ट्रक्शन, नेगेटिविटी, क्रिटिसिज्म, कंडेमिंग पीपल, फाइटिंग फॉर योर राइट्स। आई थिंक इन इंडिया इफ वी स्टार्ट फाइटिंग फॉर आवर राइट्स, इट्स नॉट अ ग्रेट प्लेस टू स्टे इन। बिकॉज अगर हम लड़ रहे हैं अपनी राइट्स के लिए, आई मीन जस्ट टू से दिस इज एक्चुअली वेरी वेरी डिमीनिंग। वी शुड नॉट बी फाइटिंग टू स्पीक आर ओन ट्रूथ। वी शुड नॉट बी फियरिंग एनीथिंग इन आर लाइफ्स। चैलेंजेस हर किसी की जिंदगी में आते हैं। चैलेंजेस से अगर हम डर जाएं और हम कुछ ना सीखें, तो ये कमजोरी किसी और की नहीं, हमारी खुद की है। दैट इज वॉट आई बिलीव इन, एंड दैट्स वाई आई स्टार्टेड दिस चैनल, नॉट जस्ट टू मेक मनी, बट टू ब्रिंग दोज पीपल ऑन माई प्लेटफॉर्म, लाइक IAS ऑफिसर्स एंड गुड पीपल फ्रॉम बिजनेस फील्ड, टू पीपल हु आर फ्रॉम मीडिया, टू एजुकेशनिस्ट, टू लेमेन, टू एजुकेशनिस्ट, टू स्टूडेंट्स, टू पेरेंट्स एंड टू किड्स। आई बिलीव दैट वी शुड हैव पैशन टूवर्ड्स आर ओन एक्सपीरियंसेस ऑफ लाइफ, एंड वी शुड नॉट हेजिटेट टू शेयर इट विद अदर्स। किसी और की जिंदगी निखारने में अगर हम थोड़ा सा वक्त दे दें, तो क्या चला जाएगा? एक आदमी का किसी को हेल्प करके और एक इंसान का किसी को हेल्प कर कर कुछ नहीं जाएगा। काइंडनेस स्टिल इज अलाइव, माई डियर फ्रेंड्स। वी शुड ऑलवेज बी हेल्पफुल फॉर दोज हु स्टैंड बाय आर बैड टाइम्स, एंड वी शुड ऑलवेज हैव सच फ्रेंड्स हु आर ऑलवेज देयर फॉर अस। एंड इसी के साथ आई एम गोइंग टू थैंक जीवन कुमार मित्तल जी, एंड उनका एक लास्ट मैसेज फॉर आवर व्यूअर्स। आई वुड लव टू आस्क हिम,
व्हाट वुड दैट बी? वो एक आखिरी मैसेज जो आप यूएस को देना चाहेंगे जीवन कुमार मित्तल जी, और आप चाहेंगे कि वो संदेश उन तक पहुंचे. देयर विल लॉट मेनी पीपल व्हेन दिस शो एंड्स. दिस आई होप दिस वीडियो ऑफ आवर्स ऑन द फेसबुक पेज हेलो कॉन्वर्सेशंस गोज वायरल एंड पीपल शेयर दिस, बिकॉज दिस इज समथिंग दैट ही हैज अकम्प्लिश्ड. एंड आई वॉन्ट दैट एवरी सोल हु हियर्स दिस शो brings a certain change to not be self-centered but think about others and help them in any way possible. Small help can go a long way in changing our society and at large our nation. हाँ जी, जीवन कुमार मित्तल जी, आप एक आखिरी संदेश जो हमारे व्यूअर्स को देना चाहेंगे, आपकी जुबानी. अगर आपके मन में देश के लिए किसी किस्म की कोई समस्या, हल, प्रैक्टिकल कुछ भी सोल्यूशन है, आप उसको बेहिचक बेहिचक राष्ट्रपति को ऑनलाइन साइट पे भेजिएगा. आपको कहीं डरने की जरूरत नहीं. उसके वहां भेजने के बाद आपके ऊपर कोई लीगल एक्शन नहीं होगा. कुछ भी सुधार करना, गवर्नमेंट की बेइज्जती करना नहीं है. इसलिए जो कुछ भी आपके मन में है किसी के सुधार के बारे में, जरूर लिखिएगा. आज ही लिखिए, फौरन लिखिए, ताकि कहीं ना कहीं आपकी सोच के ऊपर कुछ उसके ऊपर कुछ हो सके, चेंजेस हो सके. बिल्कुल, दिस इज समथिंग दैट जीवन कुमार हैज स्टेटेड. And it is very good that he has stated कि आप डरिए मत, because डरने से इंसान आगे नहीं जा सकता. I would love to say जय हिंद, a toast to all the bold souls. Stay safe, stay mentally and physically fit. Enjoy every moment of your life. इसी के साथ मैंने कुछ चंद लाइनें लिखी आज के शो के लिए, because this is a comeback episode, my dear friends, and I am so honored to have Mr. Jeevan Kumar Mittal on this show. Which has ended. This conversation is going to be amazing even more when you will comment, share, like our deep talks. Jazba ho to aina bhi sundar lagta hai. Man ki kiran ka aashiyana aksar auron se judkar rang lata hai. Kalam kya ghisi sahib, khat likhte ki zamana hi palat gaya. Aaj phir zindagi ka naya mod samne dikh gaya. This is something I wrote as a dedicated spirit for Mr. Jeevan Kumar Mittal and for the viewers and the audience who's watching us. I believe that I have unconditional love towards those people who always take out their precious time to watch Deep Talks and who always keep messaging me and troubling me, when is the next episode going to be on air? So my dear viewers, we are back with a bang with my co-host Rishti Sharma, and stay tuned for Deep Talks, because we are going to host many more guests and we are going to complete our challenge soon this December. And we are going to complete 100 episodes, and I'm very fortunate that people love me unconditionally and they keep ringing my phone. So don't stop doing that, because I quite love the facts, the comments and the appreciation that comes by my side, because everybody wants to be appreciated and wants to have a feeling of being wanted. And yes, thanks to Srishti Sharma for being my co-host and a well-wisher for bringing this pump back so that I can hold this show, because rightly stated, when you are low, there needs to be people who can motivate you. And a special thanks to her mother for telling me that iski awaaz mein to dam hai. Thank you, auntie. This message is for you, dedicated to you, because there are many people who love my voice. And for everybody, I thank everyone for liking this show. And thank you so much, sir, Mr. Jeevan Kumar Mittal, for coming on this 72nd episode of Deep Talks, Virtual Reality on Love, Life and Experiences. It was amazing hosting you, sir. And we hope that our future generation and our kids of India to watch this, and across the globe, people applaud for whatever you have done, and your contribution should achieve many more heights. And you should keep writing, because that speaks volumes, and there will be people who will take this show very seriously. Thank you so much, sir. Thank you for joining us. Good night, my dear viewers, and keep watching Deep Talks.